हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन। तो ट्रायंगल ऑफ ऑस्कल्टेशन में क्या होता है? इट्स अ स्मॉल ट्रायंगुलर इंटरवल एज यू कैन सी, और इसकी बाउंड्रीज कौन बनाता है? मीडियली लेटरल बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस टॉर्साई, लेटरली मीडियल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला एंड इंफीरियरली अपर बॉर्डर ऑफ लेटिसिमस टॉर्साई। ये अप बैक का ट्रायंगल होता है। और फ्लोर इसकी कौन बनाता है? रोम्बॉइड मेजर। रोम्बॉइड मेजर इसकी फ्लोर बनाता है 6th 7th रिब्स एंड 6th इंटरकॉस्टल स्पेस। और ये ओनली पार्ट ऑफ बैक है जो कि किसी भी बड़ी मसल से कवर नहीं है। इसी वजह से सिग्निफिकेंस इसका क्या होता है कि यहाँ पर एपिक्स ऑफ लोअर लोब की जो रेस्पिरेटरी साउंड्स होती हैं बहुत अच्छे से सुनाई देती हैं। और पहले के टाइम में जब एक्सरे वगैरह की डिस्कवरी नहीं हुई थी तो ईसोफेजियल ट्यूमर्स वगैरह को कंफर्म करने के लिए स्वेलोड लिक्विड्स के साउंड को भी ऑस्कल्टेट करा जाता था इसी जगह पे, क्योंकि यहाँ पे कार्डियक ऑरिफिस ऑफ स्टमक लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होता है इस ट्रायंगल के डीप में। तो ऑस्कल्टेटिंग साउंड्स जो होते थे स्वेलोड लिक्विड्स के बहुत सही से इसमें सुनाई देते थे। थैंक यू।